हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी को स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक वायरलेस माइक, उसकी अनबॉक्सिंग, और हम लोग उसको टेस्ट भी करके देखेंगे कैसा वर्क करता है। तो बने रहिए आप मेरे इस वीडियो के साथ। चलिए शुरू करते हैं। We've come so far since we began this life. Been through the trenches, seen so many ups and downs, like we barely even touched the ground. I love you more each day, and I pray I can push my ego out the way, let you know it'll be okay. Yeah, whenever times get rough, you ain't gotta be tough. I find a way to go back in time, find a way we can press rewind. So I'll be standing right there in the middle of a circle with my arms out wide, trying to turn back the hands of time. I'll be standing right there in the middle of a circle with my arms out wide, trying to turn back the hands of time. One shining moment. I remember when you used to call for me. You sooner or later you would fall for me. It was all for me. As we went deeper, found love in a place that अभी जो साउंड सुन रहे हैं ये मोबाइल का जो अपना माइक है, इंटरनल माइक, उस इंटरनल माइक के ज़रिए ये आवाज़ जा रहा है। कोई भी माइक एक्सटर्नल कनेक्टेड नहीं है। तो अब आप ये जो वीडियो का साउंड को सुन रहे हैं, ये वीडियो मैंने इस माइक से रिकॉर्ड की है। जो बोट जो हेडफोन है, उस हेडफोन से जो माइक है उसकी साउंड है ये। बट अभी जो आप साउंड को सुन पा रहे हैं ये ग्रीन एरो वायरलेस माइक से लिया गया है। तो आशा करता हूँ इसकी साउंड क्वालिटी आपको अच्छी लगेगी। तो मेरे घर में अभी फ़ैन चल रहा है बहुत ही तेज़ी से। इस फ़ैन की आवाज़ को कैप्चर कर रहा है या नहीं आप ज़रा देख सकते हैं। तो आप में देख सकते हैं कि यहाँ पर माइक लगी हुई है मेरे चेस्ट पे। तो आप देख सकते हैं कैसे ये माइक काम कर रही है, आप सुन पा रहे होंगे। तो इस माइक में 3 मोड आते हैं, तो हम चेक करेंगे हर एक मोड को। तो ये शायद पहला मोड है। तो यहाँ पे देख सकते हैं साइड में जो बटन है, यहाँ पे साइड में इसमें 3 डॉट हैं, इसका मतलब 3 मोड्स हैं। तो एक बार दबाएंगे तो पहला मोड चालू हो जाएगा, 2 बार दबाएंगे तो दूसरा मोड, और 3 बार एक साथ दबाएंगे तो तीसरा मोड। ये नॉइस कैंसिलेशन की मोड्स हैं। तो अभी मेरे ख्याल से पहला मोड चल रहा है। अभी हम 2 बार इसको दबाते हैं, देखेंगे क्या होता है। तो लीजिए हम 3 बार इसको टैप करके देखते हैं क्या होता है। 1 2 3। तो हमने 3 बार टैप किया तो देखिए शायद ये नॉइस कैंसिलेशन मोड पर चला गया होगा। तो थर्ड वाले जो स्टेप है उस पर चला गया होगा। चलिए देख लेते हैं। क्या अब आप मुझको देख पा रहे हैं? मैं इसी कमरे में हूँ लेकिन बहुत ही दूर खड़ा हूँ। तो माइक में साउंड कैसा आ रहा है आप नोट कर सकते हैं। वायरलेस माइक है, मेरे चेस्ट पे लगा हुआ है, और कैसे ये साउंड को कैप्चर कर रहा है आप देखिए। हाय, तो अभी आपको कैसा साउंड महसूस हो रहा है? ज़रूर आप कुछ ना कुछ फेरबदल आप पाए हैं। तो ये जो साउंड की क्वालिटी है हमने ग्रीन एरो माइक से ली है, जो कि वायरलेस माइक है। तो मेरे हिसाब से आपको अच्छा लगा होगा इसकी जो साउंड क्वालिटी है। हम लोग चेक करेंगे कि कैसे साउंड क्वालिटी है, और भी कई सारे वीडियोस में हम इसी माइक का इस्तेमाल करेंगे ताकि पता चले कि साउंड क्वालिटी बेटर है
या नॉर्मल है, तो हम लोग इसी को और भी अच्छी तरह से टेस्ट करेंगे। तो आशा करता हूँ गाइज आप लोगों को ये माइक का जो ओवरव्यू है ये अच्छा लगा होगा। हमारी इस वीडियो में आपने साउंड की भी टेस्ट कर ली है इस माइक के ज़रिए। अब आप फैसला लीजिए कि क्या ये माइक आपको ख़रीदना है या नहीं है। वैसे मेरे हिसाब से देखें तो माइक बेटर है और इतने कम प्राइस में तो ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो माइक की प्राइस कितनी है मैं एक बार फिर से बता दूँ, 2899 मुझे अमेज़ॉन से पड़ा है। तो पता नहीं आप जब अमेज़ॉन से बाई करेंगे तो कितना इसका प्राइस होगा, बट मैंने मेरा एक कूपन था तो कूपन की वजह से 100 रुपया इसमें लेस हो गया, तो 2799 इसका कॉस्ट मुझे पड़ा है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। थैंक यू। और इसके साथ ही आप अगर YouTube पे देख रहे हैं तो ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को। थैंक्स। और अगर कोई इन्फॉर्मेशन आपको शेयर करनी है हमारे साथ तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख करके बता सकते हैं। थैंक यू।